सेटिंग असाइड की एक एप्लीकेशन आपको सेम कोर्ट में लगानी पड़ती है दैट ड्यू टू दिस रीजन आई कुड नॉट अपीयर एंड इफ द रीजन इज जस्टिफाइड योर जस्टिफिकेशन इज लॉजिकल एक्सेप्टेड बाय द कोर्ट देन दैट ऑर्डर विल बी कैंसल्ड दैट कैंसिलेशन इज कॉल्ड सेटिंग असाइड सेटिंग असाइड मतलब साइड में कर दो इज इट क्लियर एंड द सूट विल अगेन कम बैक ऑन टू द ट्रैक सो दिस इज ऑल हैपनिंग अंडर ऑर्डर 9 अपियरेंस कॉन्सिक्वेंस ऑफ नॉन अपियरेंस देन कॉन्सिक्वेंशियल रेमेडी ऑफ नॉन अपियरेंस ऑल दैट इज अंडर ऑर्डर 9 तो हमारी कहानी ऑर्डर 1 से 9 तक पहुंच गई दोनों पार्टी आ गए दोनों पार्टी के पेपर वर्क आ गया दोनों पार्टी के अपियरेंसेस हो गए एवरीथिंग इज हैपनिंग देन यू मूव अहेड नाउ व्हाट वुड हैपन इफ द पार्टीज हैव ऑलरेडी अपियर बिफोर द कोर्ट डॉक्यूमेंट्स आर बिफोर द कोर्ट Then the court will have to examine the parties. The court will have to examine the parties. What do you mean by examining the parties? Any idea? What is the meaning of examining the parties? When you become a patient and go to a doctor, he examines you. He examines your anatomy, the body. Isn't it? Before giving any medicine, he examines. Similarly, the court also examines what? Your claim. जो पेपर लेकर आप आए हैं जो आपका राइट आप क्लेम कर रहे हैं उसमें कुछ सब्सटेंस है कि नहीं है जो डिफेंस लेकर आया है उसके डिफेंस में कुछ सब्सटेंस है कि नहीं वो सब एग्जामिन करना पड़ेगा ना So that is called examination by the court under order 10. Under order 10. Court examines under order 10. Now we have reached up to 10. Who can give me the journey from 1 to 10? Raise your hand. बिकॉज मैं ये नहीं चाहता हूं कि हम लोग आगे बढ़ते जाएं और आप पीछे भूलते जाएं भूलने में दूंगा नहीं बताओ बेटा सर फर्स्ट सेक्शन 9 to 35A प्लस ऑर्डर 1, 2, 3, 6 and 7 टॉक्स अबाउट क्लेम सो अंडर विच ऑर्डर 1 टॉक्स अबाउट पार्टीज ऑफ द सूट Number 2 talks about the framework of the suit. Number 3 talks about who will represent the party, the plaintiff, sorry. And number 6 talks about what the claim includes, like the grievances, if there are any damages. So they have to mention everything. Pleadings generally. And order 7 talks about the... Plaint. Of the manner of the plaintiff. Plaint. Order 7 talks about plaint. Alright. Section 26 plus order 4 talks about the institution of the suit. How in the court of. Will be filed. In the court. Yeah. And then we come to order 5. Issues and service of summons. Order 5 talks about. The court gave information to the defendant that you have to appear before the court and this has been filed against you. Order 8 talks about the written statement which the defendant gives to the court about his point of view and what happened. Order 9 talks about the appearances and non-appearances of the parties. So there, if it is the parties have appeared, the proceedings will continue and if either If the defendant has not come, it will go in the favor of plaintiff and the plaintiff is not appeared, the issue will be dismissed. And it has, so they can seek a remedy against it by setting aside procedure.
So they'll reapproach the court, and if the court finds it valid, they'll continue the proceedings. Order 10 talks about the examination of the claim by the court. Clap for. Very good. Now, once the court has examined and found that the claim is based on certain documents. For example, if somebody has come to a court saying that this property belongs to me and the defendant is encroaching upon it. The defendant in his written statement has said, "Sorry, sir, I have not encroached it. This property has been in our possession since the time of my grandfather." Conflict ho gaya? Aur conflict hai, isiliye suit hai? Aur isi conflict ko court ko resolve kar raha hai? Court ne sab kuch examine kiya aur paya ki achha aisi baat hai bhai. So what would the court say? The court would say, produce the document. Tumhare claim ke support mein kya document hai? And the other party can also move an application to the court by stating that, "Sir, I need an inspection on the basis of which this person is making this claim. I want to inspect that document. I want to discover." And therefore, Order 11 talks about discovery and production of documents. Discovery and production of documents. Examination ke baad documents ki discovery ho gayi, inspection ho gaya. अब जब डॉक्यूमेंट्स डिस्कवर हो गए, इंस्पेक्शन कर लिया दोनों पार्टीज ने एक दूसरे के डॉक्यूमेंट्स का, दोनों के राइट्स का एसर्शन कितना सही है, कितना गलत है, कितनी गहराई में है, कितना सब्सटेंस है, ये दोनों पार्टीज को देखने को मिल गया ना. इसके डॉक्यूमेंट्स उसको मिल गए, उसके डॉक्यूमेंट इसको मिल गए. बिकॉज इन कोर्ट ऑफ लॉ नथिंग इज हिडन. Everything which you are filing, you have to supply the copy to the other side. Both the parties are obliged to do that. So everything is transparent, open, and clear. Now, once these documents are discovered, inspected, ab kya bacha? Aapke document maine dekhe. आप कह रहे हैं भाई ये मेरी प्रॉपर्टी है और आपने एनक्रोच कर रखी है. मैं कह रहा हूं मेरे ग्रैंडफादर के टाइम से मैं वहां रह रहा हूं, मैंने अपने डॉक्यूमेंट आपको दिखा दिए. मामला दोनों का आमने सामने हो गया. तो क्वेश्चन हुआ कि क्या ये डॉक्यूमेंट आपको एक्सेप्टेबल है या नहीं है. आपने देख लिया ना डॉक्यूमेंट, मेरा डॉक्यूमेंट आपने देखा, आपका डॉक्यूमेंट मैंने देखा. इज इट एक्सेप्टेबल टू यू वेदर दिस डॉक्यूमेंट इज राइट और रॉन्ग. अगर वो डॉक्यूमेंट देखने के बाद आपको लगता है कि हाँ यार बात तो सही है, ओनरशिप तो आप ही की है, जिसकी ओनरशिप है वो सामने वाले का डॉक्यूमेंट ग्रैंडफादर के टाइम से देख के कह रहा हाँ भाई ये बात भी सही है, रहे तो आप रहे हैं, तो ओनरशिप मेरी, पोजेशन आपका, पॉसिबल है कि नहीं है. अगर इतने सभ्य लोग हैं दोनों, हाँ, डॉक्यूमेंट्स देख के बिल्कुल दिल भर आया, बात सही है आपकी, तो ये दिल भराने के बाद जो कोर्ट में स्टेटमेंट आएगा उसको कहते हैं एडमिशन. अंडर ऑर्डर 12, एडमिशन अंडर ऑर्डर 12. You are admitting that yes, this document is right. I have understood it.
बिल्कुल सही बात है ये. Who has the book? CPC की बुक है किसी के पास? एडमिशन है 12 में? Yes, sir. एडमिट कर रहे हैं आप? डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद, डिस्कवरी इंस्पेक्शन के बाद आपका एडमिशन हो गया. वंस यू हैव एडमिटेड, तो फिर कुछ बचा सूट में कि खत्म हो गया? बच सकता है. क्या बचा? There are more than one issues to be. वेरी गुड. क्या नाम है आपका? कामेश्वर जी के लिए ताली. अभी देखिए कहानी आगे बढ़ाते हैं कामेश्वर जी की बात को समझते हुए कि भैया मैंने आपका डॉक्यूमेंट तो एडमिट किया, बराबर है आपका कहना दैट यू आर द ओनर, और ओनर कह रहा है मैंने भी एडमिट किया कि आप ग्रैंडफादर के टाइम से रह रहे हैं, मगर इशू खत्म नहीं हुआ. ये डॉक्यूमेंट एडमिट हुआ है, पर इशू ये है कि जब ये प्रॉपर्टी मेरी है और ग्रैंडफादर के टाइम से आप रह रहे हैं, वो रहे इलीगली रहे हैं, तो इशू बन गया. डॉक्यूमेंट एडमिट हो गया है, वो भी एडमिट बहुत सभ्यता है, तो नहीं तो आदमी बोलता रहे सब गलत है साहब, ये डॉक्यूमेंट ही गलत है. पर एडमिशन भी हो गया है तो भी इशू अगर सब्सटेंस पे है दैट योर डॉक्यूमेंट मे बी राइट बट दिस पोजेशन इज रॉन्ग, और मे बी द डिफेंडेंट इन सेइंग दैट वेरी वेल योर ओनरशिप ऑफ योर डॉक्यूमेंट इज राइट बट दैट बिलोंग टू योर ग्रैंडफादर एंड देयर आफ्टर देयर हैज बीन मल्टीपल पार्टीशंस एंड यू हैव ओनली वन शेयर, हाउ कैन यू क्लेम द एंटायर प्रॉपर्टी? तो आपका ओनरशिप का डॉक्यूमेंट एडमिटेड है पर आपका तो नहीं है पूरा, फिर एक नया इशू निकल आया. ऐसे सेवरल इशूज आ सकते हैं, बहुत सारी चीजों पर लिटिगेशन कैन कंटिन्यू डिस्पाइट एडमिशन. सो व्हाट इज ऑर्डर 13 आफ्टर एडमिशन? प्रोसीजर इंपाउंडिंग एंड रिटर्न ऑन लॉ. करेक्ट. प्रोडक्शन दैट इज कॉल्ड ऑर्डर 13 PIR. ऑर्डर 13 इज PIR. Production, impounding, and return of document. What is all this? अब जब documents हमने देखे, तो हमने पाया कि जो ownership का document आप दिखा रहे हैं, उस ओनरशिप के डॉक्यूमेंट में स्टैंप ड्यूटी एज पर द लॉ नहीं भरी हुई है. बात समझ रहे हैं आप? व्हाट इज स्टैंप ड्यूटी? द टैक्स टू द गवर्नमेंट. तो ये आपका डॉक्यूमेंट डिफेक्टिव है. आप ओनर हैं मगर सरकार का आपने गड़बड़ किया है, पैसा नहीं दिया है, ये डॉक्यूमेंट आपका डिफेक्टिव है. और अगर डॉक्यूमेंट डिफेक्टिव है तो उसके आधार पर आपका क्लेम चल नहीं सकता. एंड इन सच केसेस व्हाट द कोर्ट डज इज कोर्ट टेक्स पोजेशन ऑफ दैट डॉक्यूमेंट. दैट डॉक्यूमेंट जिस जो आपका है, कोर्ट कहता है अगर आपने इस पर प्रॉपर स्टैम्प ड्यूटी वगैरह नहीं भरी हुई है तो ये अब हम आपको नहीं दे सकते क्योंकि आप तो फिर इसको मिसयूज कर रहे हैं. And this process is called impounding of the document. This process is called impounding of the document. अब ये impounding को आपको cure करना पड़ता है. You have to cure this defect. And once you cure the defect by paying the right taxes and stamp duties or depositing in the court, that document is returned to you. Is it clear? Yes,